तो ठंडी बढ़ने लगी है और ठंड के साथ साथ जिसको भी कीमो चल रहा है वो अपना थोड़ा पहले साल की अपेक्षा इस साल थोड़ी ज़्यादा केयर कर लेंगे, क्योंकि एनर्जी बिल्कुल नहीं होती है और आप बहुत वीक होते हो तो आप बीमार जल्दी हो सकते हो। इसलिए भाई कीमो जिसको जिसको चल रहा है और जो जो वीक है ना उसको थोड़ा ज़्यादा ख्याल कर लेंगे इस साल, क्योंकि ये साल पूरा बहुत ख़राब रहा है तो अब आगे ना हो इसलिए भी।